हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको अपने घर को खूबसूरत बनाने के लिए कुछ आइडियाज़ पेश करने जा रहा हूँ, जिसमें आप सोच समझकर अपने बाग को डिज़ाइन और सजाने से आप एक खूबसूरत बैरूनी जगह बना सकते हैं, जो एक पुरअमन एहतिकाफ, एक तफरीही इलाका और आपके ज़ाती अंदाज़ की अक्कासी करता है। अपने बाग को आराम और खूबसूरती की पनाहगाह में तब्दील करने के अमल से लुत्फ़ उठाएँ। बाग को खूबसूरत करने के लिए चंद चीज़ों को ज़हननशीं रख लें। अपने बाग को खूबसूरत करने के लिए पानी की ख़ुसूसियत को शामिल करने से आपके बाग में सुकून का एहसास बढ़ सकता है। फाउंटेन, एक छोटा सा चश्मा, एक फोकल पॉइंट हो सकता है और बहते हुए पानी की पुरसुकून आवाज़ फराहम करता है। तालाब, अगर जगह इजाज़त दे तो आही पौधों और मछलियों वाला तालाब एक पुरसुकून माहौल बना सकता है। परिंदों का गसल, परिंदों का गसल जंगली हयात को अपनी तरफ मुतवज्जे कर सकता है और आपके बाग में एक दिलकश अंसर शामिल कर सकता है। आराइशी लहजे, अपने बाग को मुनफरिद आराइशी लहजों के साथ ज़ाती बनाएं, जो आपके अंदाज़ की अक्कासी करें। गार्डन आर्ट, मुजस्मे, वन चाइम्स और मेटल आर्ट किरदार और दिलचस्पी को बढ़ा सकते हैं। ऐना, बैरूनी ऐने एक छोटे से बाग को बड़ा महसूस कर सकते हैं और खूबसूरती का एक लम्स शामिल कर सकते हैं। ड्यू प्रोजेक्ट्स, ड्यू प्रोजेक्ट्स जैसे प्रिंट शुदा फूलों के बर्तनों, घरेलू ब्रेड हाउस या प्लेट फर्नीचर के साथ तख्लीकी बने। रास्ते और फर्श, आपके पैरों के नीचे की ज़मीन भी इतनी ही अहम है जितनी आपके इर्द गिर्द के पौधे और सजावट। पत्थर के रास्ते, कुदरती पत्थर या फ्लैग स्टोन के रास्ते आपके बाग में आने वालों की रहनुमाई कर सकते हैं और मुख्तलिफ इलाकों को जोड़ सकते हैं। बजरी, बजरी रास्तों के लिए एक सस्ती और स्टाइल ऑप्शन है और उसे मुख्तलिफ रोज़ की वजाहत के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। लकड़ी की सजावट, लकड़ी की सजावट एक गर्म कुदरती शक्ल फराहम करती है और बैठने की जगहों और ऑर्गन के लिए मिसाली है। आमूदी बागात, जगह को ज़्यादा से ज़्यादा करें और आमूदी बागात के साथ एक मुनफरिद टच शामिल करें। वॉल प्लांटर, फूल, जड़ी बूटियां या रिसलेंट उगाने के लिए दीवार से लगे हुए प्लांटर का इस्तेमाल करें। ट्रेलेस और अरेजर, ट्रेलेस और अरेजर चढ़ने वाले पौधों जैसे
एवियो गुलाब और चैमन की मदद कर सकते हैं। ऊंचाई और तूलो अर्ज में इजाफा कर सकते हैं। सब्ज दीवारें मॉड्यूल पौधे लगाने के निज़ाम का इस्तेमाल करते हुए एक सरसब्ज व शादाब दीवार बनाएं जो छोटी जगहों में या शहरी बागात के लिए बेहतरीन हो। मौसमी सजावट अपने बाग की सजावट को बदलते मौसमों के साथ अपडेट करें ताकि उसे ताज़ा और मदऊ किया जा सके। बहार रोशन रंगीन फूल शामिल करें और फर्नीचर को नए कशन और थेरेपी के साथ ताज़ा करें। मौसम गर्मा छतरियों या परगोलास के साथ सायादार जगह बनाएं और मुतहर्रिक बैरूनी कालीन शामिल करें। मौसम खिज़ां कद्दू लौकी और खिज़ां के फूलों से सजाएं। गर्म टन वाले कुशन और कंबल इस्तेमाल करें। मौसम सरमा सर्द महीनों में बाग को मदऊ रखने के लिए सदाबहार पौधे स्ट्रिंग लाइट्स और आरामदेह आग के गड़े शामिल करें और अपने बाग की देखभाल का भी ख्याल रखें कि आखिर में अपने बाग की देखभाल उसे खूबसूरत और फल फूल रखने के लिए बहुत ज़रूरी है। बाकायदगी से पानी देना यकीनी बनाएं कि पौधों को बाकायदगी से पानी पिलाया जाता है, ख़ास तौर पर खुश्क मौसम के दौरान। और इसके साथ साथ कटाई और घास डालना। मुर्दा या ज़्यादा बढ़ी हुई शाखों की कटाई और बाकायदगी से घास डालकर पौधों को सेहतमंद और साफ रखें। और इसके साथ साथ अपने पौधों को ज़रूरी ग़िज़ाओं अज्जा फराहम करने के लिए मुनासिब खाद का इस्तेमाल करें। सोच समझकर अपने बागों को डिज़ाइन और सजाने से आप एक खूबसूरत बैरूनी जगह बना सकते हैं जो एक पुरअमन एहतिकाफ रहने की जगह और इसके साथ साथ एक तफरीही इलाका और इस सब से बढ़कर आपके ज़ाती अंदाज़ की अक्कासी करता है कि आप अपने शौक़ को किस तरह इजहार करते हैं और अपनी खूबसूरती का कितना ख्याल रखते हैं और अपने बाग को आराम और खूबसूरती की पनाहगाह में तब्दील करने के अमल से लुत्फ़ उठाते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी, आपने कौन से डिज़ाइन पसंद किए, क्या चीज़ आपको अच्छी लगी है। तो दोस्तों अभी तक अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि हम आपके लिए ही इसी तरह के ही खूबसूरत आइडियाज़ लाते रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए आइडियाज़ के साथ और नए ख्यालात के साथ। उस वक्त तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। वीडियो कंप्लीट देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।
हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको अपने घर को खूबसूरत बनाने के लिए कुछ आइडियाज़ पेश करने जा रहा हूँ, जिसमें आप सोच समझकर अपने बाग को डिज़ाइन और सजाने से आप एक खूबसूरत बैरूनी जगह बना सकते हैं, जो एक पुरअमन एहतिकाफ, एक तफरीही इलाका और आपके ज़ाती अंदाज़ की अक्कासी करता है। अपने बाग को आराम और खूबसूरती की पनाहगाह में तब्दील करने के अमल से लुत्फ़ उठाएं। बाग को खूबसूरत करने के लिए चंद चीज़ों को ज़हननशीं रख लें। अपने बाग को खूबसूरत करने के लिए पानी की ख़ुसूसियत को शामिल करने से आपके बाग में सुकून का एहसास बढ़ सकता है। फाउंटेन, एक छोटा सा चश्मा, एक फोकल पॉइंट हो सकता है और बहते हुए पानी की पुरस्कून आवाज़ फराहम करता है। तालाब, अगर जगह इजाज़त दे तो आही पौधों और मछलियों वाला तालाब एक पुरसकून माहौल बना सकता है। परिंदों का गसल, परिंदों का गसल जंगली हयात को अपनी तरफ मुतवज्जे कर सकता है और आपके बाग में एक दिलकश अंसर शामिल कर सकता है। आरायशी लहजे, अपने बाग को मुनफरिद आरायशी लहजों के साथ ज़ाती बनाएं, जो आपके अंदाज़ की अक्कासी करें। गार्डन आर्ट, मुजस्मे, वॉन्ड चाइम्स और मेटल आर्ट किरदार और दिलचस्पी को बढ़ा सकते हैं। ऐना, बैरूनी ऐने एक छोटे से बाग को बड़ा महसूस कर सकते हैं और खूबसूरती का एक लम्स शामिल कर सकते हैं। ड्यू प्रोजेक्ट्स, ड्यू प्रोजेक्ट्स जैसे प्रिंट शुदा फूलों के बर्तनों, घरेलू ब्रेड हाउस या प्लेट फर्नीचर के साथ तख्लीकी बने। रास्ते और फर्श, आपके पैरों के नीचे की ज़मीन भी इतनी ही अहम है जितनी आपके इर्द गिर्द के पौधे और सजावट। पत्थर के रास्ते, कुदरती पत्थर या फ्लैग स्टोन के रास्ते आपके बाग में आने वालों की रहनुमाई कर सकते हैं और मुख्तलिफ इलाकों को जोड़ सकते हैं। बजरी, बजरी रास्तों के लिए एक सस्ती और स्टाइल ऑप्शन है और उसे मुख्तलिफ रॉन्स की वजाहत के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। लकड़ी की सजावट, लकड़ी की सजावट एक गर्म कुदरती शक्ल फराहम करती है और बैठने की जगहों और ऑर्गन के लिए मिसाली है। आमूदी बागात, जगह को ज़्यादा से ज़्यादा करें और आमूदी बागात के साथ एक मुनफरिद टच शामिल करें। वॉल प्लांटर, फूल, जड़ी बूटियां या रिसलेंट उगाने के लिए दीवार से लगे हुए प्लांटर का इस्तेमाल करें। ट्रेलेस और अरेजर, ट्रेलेस और अरेजर चढ़ने वाले पौधों
جیسے ایویو، گلاب اور چیمن کی مدد کر سکتے ہیں۔ اونچائی اور طول و عرض میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ سبز دیواریں، ماڈیول پودے لگانے کے نظام کا استعمال کرتے ہوئے ایک سرسبز و شاداب دیوار بنائیں جو چھوٹی جگہوں میں یا شہری باغات کے لیے بہترین ہو۔ موسمی سجاوٹ، اپنے باغ کی سجاوٹ کو بدلتے موسموں کے ساتھ اپ ڈیٹ کریں تاکہ اسے تازہ اور مدعو کیا جا سکے۔ بہار، روشن رنگین پھول شامل کریں اور فرنیچر کو نئے کشن اور تھیراپی کے ساتھ تازہ کریں۔ موسم گرما، چھتریوں یا پرگولاس کے ساتھ سایہ دار جگہ بنائیں اور متحرک بیرونی قالین شامل کریں۔ موسم خزاں، کدو، لوکی اور خزاں کے پھولوں سے سجائیں۔ گرم ٹن والے